हेलो फ्रेंड्स, आज हम जा रहे हैं इंदौर के सराफा बाज़ार में। ये इंदौर रेलवे स्टेशन से 13 मिनट की दूरी पर स्थित है। ये भारत का एकमात्र ऐसा बाज़ार है जो दिन में गोल्ड ज्वेलरी बाज़ार के रूप में रहता है और रात में स्ट्रीट फूड बाज़ार के रूप में तब्दील हो जाता है। इंदौर सिटी अपने फूड और टूरिस्ट प्लेस के लिए बहुत फेमस है। ये जगह राजवाड़ा कहलाती है। इसी के पीछे सराफा मार्केट लगता है। सराफा फूड मार्केट रात में 9 बजे स्टार्ट होकर लेट नाइट तक चलता है। यहाँ पर देश विदेश से कई लोग घूमने और नए नए फूड ट्राई करने आते हैं। यहाँ के फूड बहुत यूनिक है, शायद आपने ये कभी ट्राई नहीं किए होंगे। इसलिए अगर आप इंदौर आते हैं तो प्लीज़ सराफा मार्केट ज़रूर आइए। यहाँ के फेमस स्ट्रीट फूड में शामिल है जोशी के दही बड़े। आपने इस तरह के दही बड़े कभी ट्राई नहीं किए होंगे। इनका तरीका और इनके दही बड़ों का स्वाद अपने आप में एक विशेषता रखता है। मसाला डालता हूँ थोड़ा सा। देखो ये नमक, लाल मिर्च, ये काली मिर्च, ये जीरा और ये अजवाइन। यहाँ पर एक और चीज़ भी बहुत फेमस है जो यहाँ की जलेबियाँ हैं। इनका साइज़ देख के ही आप पता लगा सकते हैं कि ये कितनी बड़ी है। इस मार्केट के बनने के पीछे एक और चीज़ भी है कि यहाँ के गोल्ड ज्वेलर्स ने अपनी शॉप्स को थीफ से सेफ रखने के लिए इस मार्केट का इजाद किया ताकि उनकी शॉप्स सेफ रह सके और लोगों को नए नए फूड ट्राई करने का मौका मिल सके। यहाँ के फेमस स्ट्रीट फूड में शामिल है गराड़ू, जिसे हम जमीकन भी कहते हैं, और भुट्टे का कीस। इस तरह के स्ट्रीट फूड आपको और कहीं ट्राई करने को नहीं मिलेंगे। तो अगर आप यहाँ आते हैं तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो भाई खाइए खाइए।